जो एक्सप्रेस वे पे आगे बढ़े इस तरह के नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। ये जानवर ये सारे अंदर कैटल फार्म थे, बेचारों ने ला के सबने रोड पे बांधे। ये कुर्बानी के लिए जानवर तैयार हो रहे हैं और माशाल्लाह अच्छी नस्ल के हैवी ड्यूटी जानवर हैं ये। और ये पूरे ये डूब गए, इनके वो जो फार्म वगैरह ये सारे डूबे में, ये लोग परेशान हैं। और वो जो एक बछड़ा उधर से पीछे हमने देखा, वो देखें उधर दूर आपको, ये देखें ये बेचारे जानवर, बकरियां वगैरह फंसी हुई हैं इसके अंदर। बकरे जो है वो देखें दूर, एक बंदा, ये अच्छा खासा पानी, ये सारे कैटल फार्म डूब गए इधर। ये सारे भुट्टो की तरफ के ये सारे